ऐसे जानवर जिनकी आवाजें आपकी जान भी ले सकती है। सबसे पहले अगर जंगल में आपको यह आवाज सुनाई दे तो फौरन 911 हो जाना। दरअसल ये आवाज मिस्टीरियस जानवर गॉटमैन की है, जिसका आधा शरीर इंसान का और आधा शरीर बकरी का होता है, जो रात के वक्त ही निकलता है, जिसे कई लोगों ने देखने का दावा भी किया है। नेक्स्ट, अगर आप फॉरेस्ट ट्रिप पर गए हो और रात को अचानक आपकी नींद खुल जाए, तभी आपको ये आवाज सुनाई दे। ये आवाज वेयरवुल्फ की है, जो काफी खतरनाक होते हैं। नेक्स्ट, अगर आप किसी जंगल से गुजर रहे हो, आई होप आपको ये साउंड सुनाई दे। डरने की बात नहीं है, ये एक आउल का साउंड है, जो रात को अपने शिकार की तलाश में घूम रहा है।